क्या आप एक एडिटर हो? क्या आप अपने वीडियो के लिए वीडियो क्लिप्स, साउंड रिकॉर्डिंग, साउंड्स, इफेक्ट्स, म्यूजिक कहाँ से डाउनलोड करना है और किन वेबसाइट से? तो मैं इस वीडियो में आप वो वेबसाइट है। सबसे पहले जो है ना, आपने वीडियोस क्लिप्स कहाँ से उठाना है तो pixels.com, इससे आपने वीडियोस को डाउनलोड करना है। और दूसरा वेबसाइट है हमारे पास जो म्यूज़िक या इफेक्ट्स जो भी आप डाउनलोड करते हो तो उसका नाम है आर्टलिस्ट, इसमें है। और तीसरा जो है ना वो हमारे साथ एक मिक्स किट्स, इसमें जो है ना वीडियोस भी मौजूद है और साउंड इफ़ेक्ट्स भी है, सब कुछ है। तो आइकन्स भी है और टेम्पलेट्स भी है। इसे आपने फ्री में डाउनलोड करें।